तो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तारिक अली और आप देख रहे हैं डीपी मास्टर टेक। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूं एक रिव्यू जो कि एक माइक की है, जो कि लोग मोबाइल में और DSLR कैमरा में, फ़ोन और कंप्यूटर के लिए यूज़ करते हैं फॉर ऑडियो माइक आप उसको कहते हैं। तो ये माइक मैंने दराज.pk से मंगाया है। तो आज इसका रिव्यू करेंगे कि इसका रिज़ल्ट कैसा है, ऑडियो क्वालिटी कैसी है और इसका पैकिंग कैसा है। सारा कुछ हम इसी वीडियो में एक्सप्लेन करेंगे कि क्या दराज से कोई चीज़ लेनी चाहिए या फिर नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। उससे पहले अगर आप लोगों ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करके बेल का आइकन को दबा दें ताकि हर आने वाली नोटिफिकेशंस आपको मिल सकें। तो चलिए दोस्तों, इसको करते हैं इधर से काट। क्योंकि मैं एक पेंटर हूँ इसलिए मेरे हाथ सारे वो होते हैं, ख़राब होते हैं, पेंट के होते हैं। तो ये देखें दोस्तों, ये माइक आया है, ये माइक भेजे उन लोगों ने। तो चलिए इसको करते हैं अनबॉक्स। बहुत ही बेल्ट क्वालिटी तो सही है, बल्कि हाँ जी, ये माइक हैं दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। ये देखें दोस्तों, ये माइक, ये मुझे डिलीवरी समेत 360 रुपये का मुझे ये पड़ा है, मतलब इधर तक आया है मेरे घर तक। तो अगर आप भी ऐसे ही एक माइक मंगाना चाहें या इसी चक्कर में कि हम एक माइक ले लें, तो मैं रिकमेंडेड करूँगा कि दराज से परचेज़ कर ले। इसका डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा मैं लिंक, जो परचेजिंग का लिंक है। इस पे पीछे कुछ मैनुअल्स दिए गए हैं कि इसको किस किस तरह यूज़ करना है, इसका सारा कुछ लिखा है, ये भी आप पढ़ सकते हैं। तो चलिए इसका एक टेस्ट करते हैं कि क्या ये इसकी क्वालिटी, ऑडियो क्वालिटी जिसके लिए हमने लिया है, ये क्या ये वो सही तरह परफॉर्म करता है, ऑडियो क्वालिटी इसकी बेस्ट है या चीप है, वो खुद आप दोस्तों के सामने होगा दोस्तों। फिर आप जो है ना, आप ये कर सकते हैं कि आपने कौन सा माइक लेना है, या दराज से माइक लेना भी है, कोई चीज़ लेना भी है या नहीं। तो दोस्तों, एक बात मुझे दराज वालों की बहुत ही बुरी लगी कि ये देते हैं 1 हफ़्ता टाइम डिलीवरी का। तो डिलीवरी तकरीबन 10 दिन तक पहुंच जाती है, पर इसका जो है ना कुछ रिस्पॉन्स आता नहीं है। अगर इसके कस्टमर सर्विस से बात करना चाहें तो ना तो ये अपना PTCL नंबर देते हैं, ईमेल देते हैं। तो उस पर जो है ना, अगर आप ईमेल करते हैं तो उसका रिप्लाई में आता है कि आपकी ऑर्डर इधर से इतने डेट से इतने डेट तक आपको पहुंच जाएगी। जिस दिन आपने ऑर्डर की होती है तो उससे 10 दिन बाद आपको ये डेट शो करेगा कि इस दिन को आपको डिलीवरी मिल जाती है। तो बहुत ही बुरी बात है, क्योंकि डिलीवरी टाइम पे होनी चाहिए, तभी कस्टमर जो है ना वो सही होता है। तो देखते हैं कि क्या इसका ऑडियो रिज़ल्ट क्या है। तो वीडियो के साथ रहिए। तो चलिए इसके एक ऑडियो भी देख लेते हैं इसकी। जी दोस्तों, तो इसकी ऑडियो क्वालिटी भी बहुत ही ज़बरदस्त है। जो अभी मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ, ये सीधा की सीधा आवाज़ इधर से आ रही है। मैंने कोई दूसरा एक्सटर्नल माइक नहीं लगाया दोस्तों, बिल्कुल आवाज़ उधर से ही आ रही है। आप अभी कर सकते हैं फैसला कि क्या हम ये माइक ले लें कि नहीं। इसके साथ ये क्लिप भी मिल जाता है जो कि कॉलर्स के साथ जो है ना अटैच होता है, या इसे पकड़ के जो है ना कॉलर के साथ लगाया जाता है। थैंक्स फॉर वॉचिंग।